क्या करा रिपोर्ट। आज हम एक पीसी बना रहे हैं, बिल्ड कर रहे हैं। ये हमने अमेज़ॉन से मंगाया था। ये मदरबोर्ड, प्रोसेसर हमारे पास पहले था और इसका देखते हैं क्या क्या चीज़ चलती है, क्या क्या चीज़ नहीं चलती है, बना रहे हैं। ये मदरबोर्ड में प्रोसेसर हमने लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम फ़ैन लगाएंगे। ये फ़ैन ओपन कर रहे हैं हम। प्रोसेसर के ऊपर फ़ैन लगाते हैं अब इसमें। ये मार्केट से ख़रीद के लेकर आए थे हम। अब इसमें पेस्ट लगा रहे हैं प्रोसेसर के लिए। अब हम इस पे फ़ैन लगा रहे हैं प्रोसेसर पे। पहले ये पेच कसने वाले आते थे प्रोसेसर पे। अब ये शायद प्लास्टिक के कोई क्लिप है, उसे दबाने से हो जाता है इसमें। ऑडियो यूएसबी का पोर्ट लगाते हैं इसमें। चलो भैया, वायर भी लग गए। अब हार्ड डिस्क वो लगानी है इसमें। फ्रंट यूएसबी का भी वायर लग चुके हैं मेरे ख्याल से। बाकी सारा काम हो चुका है, बस एसएसडी कार्ड लगना या हार्ड डिस्क लगना, बस ये बाकी रह गया है। तो हमने हार्ड डिस्क भी लगा दिया इसमें। अब ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, बस सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना रह रहा है। ये किस चीज़ की दुकान है भैया? बस सर, इसमें ये हमने पुराना ही हार्ड डिस्क लगाई है, हमारे पास एक रखी थी, उसी लगाई है।